साउंड इफेक्ट ये हमारे वीडियो को जीरो से हीरो बनाने में कितना ज्यादा इंपॉर्टेंट है ये आपको अच्छे से पता है। तो चलिए बिना किसी बकवास के वीडियो को स्टार्ट करते हैं और आपको साउंड इफेक्ट सुनाते हैं। लेकिन उससे पहले मैं आपको ये बता देता हूँ कि अगर आप इस वीडियो को स्किप नहीं करोगे तो आपको क्या क्या बेनिफिट्स मिलेंगे। सबसे पहला बेनिफिट है कि आपको साउंड इफेक्ट्स का नाम याद हो जाएगा, और दूसरा बेनिफिट ये है कि जब आप वीडियो एडिटिंग कर रहे होगे तो आपके माइंड में आएगा कि इस जगह पे जो साउंड इफेक्ट लगना चाहिए वो मेरे पास है। तो इसीलिए आप लोग साउंड इफेक्ट को पूरा सुन लीजिएगा, लिंक तो मैं दूंगा ही। तो अब बात करते हैं कि आपको साउंड इफेक्ट्स की लिंक कहाँ मिलेगी। तो फाइनली मैंने कमेंट बॉक्स में साउंड इफेक्ट की लिंक लगा दी है, आप वहाँ से जाके आसानी से डाउनलोड कर सकते हो। लेकिन वेट अगर आपको ये जानना है कि साउंड इफेक्ट को यूज कैसे करना है, कौन सी जगह पे कौन सा साउंड इफेक्ट लगाना है, तो आप कमेंट कर दीजिएगा, मैं उस पर 2 दिन के अंदर एक वीडियो तैयार करके आपको दे दूंगा। लेकिन अगर आप लोग चैनल को सब्सक्राइब नहीं करोगे तो आप वीडियो को मिस कर दोगे।